एक थी टीना कछुआ प्यारी, धीमी पर थी बहुत सयानी। एक दिन जंगल के स्कूल में मारी उसने ऐसी छींक कि हिल गया सारा पानी। किताबें उड़ी, बंदर कूदे, शेर भी बोले ये क्या हुआ रे। प्रिंसिपल तोता आया उड़कर, क्या कोई तूफान आया है इधर। टीना बोली नहीं सर, मेरी नाक करती है बूम। टीना ने रुमाल आजमाए, नींबू भी सूंघा पर छींके ना रुक पाए। फिर आए डॉक्टर डक, बोले ये है बांस का कमाल, तुम्हें एलर्जी है मेरे लाल। बांस हटा, छींके रुकी, टीना मुस्कुराई। छोटी बातें भी बड़ा फर्क लाती हैं और मदद से हर मुश्किल सुलझ जाती है।